Namita, please tell me, you are one of the brain chains behind this, what a writer has written. How different is this retreat from the last one? Well, it's completely, completely different. It's the same in the sense we are in Mussourie again, in Landour, and enjoying the scenic surroundings and the good weather. But this time, the subject is present tense, living on the edge. And this is sort of discussing the situation specific to India and the world at large at the moment, which is on the whole quite grim. And we've got artists and different disciplines, generals, reporters from the war zones. It's a mixed bag of people who are just sharing their experiences. So it's last time we had fiction writers, which were completely more innocent and easy lot of people. So why have invited people from a different apart from this literature and all that, such as Calcutta, Mohammed Khan Sahab, and Mussourie Sahab and all that? What's the reason? Why? See, the reason is that I really believe in interdisciplinary inputs, and I believe that if you, I think there's not enough interaction going on in between different kinds of thinking people. Now, everybody's set in their perspectives, in their little windows, and everybody has a set of prejudices which they keep on subscribing to. And it's lovely for people to be just yanked out of their regular surroundings in a new place and just talk to each other. I mean, I think for human beings to communicate with each other at an informal level is a very valuable exercise. And it will become a book later, because then these people will give in their essays, and many of them will, and we'll have an anthology, a very valuable one. Roli book is doing such a different sort of thing, as writer retreat and all that. So what is inspire you to go for this sort of retreat and all that? Well, about the retreat, I've always liked to have different people interact in private, because I really think there's just too much posturing happening in the world of ideas. Everybody just wants to sound intelligent, and they want to sound important, and they want to say the right things. But nobody wants to break open of their mindsets. So it's just this last time it worked so well. I hope it works as well this time. We've just got people together to enjoy each other's company off time, informally, spontaneously, and just get to know each other and each other's worldviews and ways of thinking. So if Arpana Kaur can learn something from General Calcutta or the other way around, I think it's wonderful. Namita ji, writers are different, you know, subjects. Because living on the edge is a topic. Lekin politician, painter, retired journal and all that. Kya wajah rahi aapne un sabko ek saath lane ki koshish kyun ki? Kya wajah rahi? इसकी वजह यह है कि आजकल जो भी आपको मिलते हैं वो अपनी ही दुनिया में एक इतने ज़्यादा सेट हो जाते हैं अपने वर्ल्ड व्यू में कि उसके आगे कोई देख ही नहीं पाता है. और अपने जो भी एक कोई प्रेजुडिसेस होती हैं, अपने ये ख्यालात इतने रिजिड हो जाते हैं कि मतलब उसमें कुछ ग्रोथ नहीं होती है, कुछ क्रिएटिविटी नहीं होती है. तो एज अ फिक्शन राइटर, एज अ क्रिएटिव राइटर, मैंने सोचा कि हम अलग अलग, मतलब आर्ट की दुनिया अलग है, डिफेंस की दुनिया अलग है, और प्रेस के लोग भी कुछ हैं. एक हमारी मधु टंडन हैं जो ड्रीम इंटरप्रिटेशन पे लिखती हैं. तो ये साइको एनालिसिस से यहाँ लोग हैं, कुछ मेरे जैसे राइटर्स हैं. तो ये जो तमाम अलग अलग डिसिप्लिन के लोग हैं वो एक साथ मिलें जुलें, खाएं पिएं ठंडे हवा में, अच्छे वातावरण में, एक दूसरे से दिल से बात करें, तो उन सब के लिए एक नया विस्टा, एक नया व्यू खुल जाएगा. ये मेरा इरादा था, और मुझे लग रहा है कि हम लोग इसमें कामयाब हो ही रहे हैं थोड़ा बहुत, कि लोग अनकन्वेंशनली आउट ऑफ द बॉक्स मतलब सोचना शुरू कर दें ज़रा. तो राइटर्स मीट दूसरा साल है, तो पिछले साल का आउटकम क्या रहा? हमने आप लोगों ने इसके बाद क्या किया और इस बार क्या करने जा? अच्छा, पिछले साल का आउटकम तो हमारा काफ़ी सेटिस्फैक्ट्री रहा, क्योंकि वो था एक जो मशहूर राइटर रस्किन बॉन्ड हैं, उनके लिए हमने एक एंथोलॉजी बनाई थी, एक संकलन बनाया था शॉर्ट स्टोरीज़ का. और ये जो कहानियाँ थीं, ये कुछ लोग तो ऑलरेडी लेखक थे, और कुछ लोग थे जिन्होंने पहले कभी कहानियाँ नहीं लिखी थी, पर आके उन्होंने भी देखा कि भाई कहानी तो सभी को, हर इंसान के अंदर कुछ कहानियाँ होती हैं. तो उन्होंने बचपन के थीम पर कहानियाँ लिखी, और इसकी जो पब्लिश हुई उसका नाम था डेज ऑफ इनोसेंस, स्टोरीज़ फॉर रस्किन बॉन्ड. और ये अच्छी बिकी हैं, लोगों ने इनको अप्रिशिएट किया है. तो हर साल ये लोगों का एक बॉन्डिंग का तरीका है. इस साल भी लोग आए हैं, तो इस बार तो जो थीम है
प्रेजेंट टेंस, लिविंग ऑन द एज, मतलब कि जिन टेंस समय में हम लोग जी रहे हैं उनको हम अपनी अपनी अंदाज से समझना चाह रहे हैं और औरों को भी अपने व्यू पॉइंट में लाना चाह रहे हैं और हम उनके व्यू पॉइंट में एंटर करना चाह रहे हैं. तो इसमें सब लोग फिर बाद में एक ऐसे लिखेंगे कुछ महीने बाद और उसको फिर हम पब्लिश करेंगे अंडर नमिता गोखले एडिशंस. तो ये एक एनुअल इवेंट है जिसमें हम चाहते हैं कि जो लोग थिंकर्स हों, चाहे वो आर्मचेयर थिंकर्स क्यों ना हो, पर वो मिलें, बात करें नॉन स्ट्रक्चर्ड तरीके में, क्योंकि क्रिएटिव थिंकिंग जो होती है वो बिना स्ट्रक्चर के ही सबसे अच्छी उभरती है. एक क्वेश्चन और मेरा लास्ट क्वेश्चन, नमिता जी आप खुद राइटर हैं और इसमें हम देख रहा हूँ, जैसे हम सब देख रहे हैं कि बहुत लोग लिख रहे हैं, बहुत बड़ी तादाद में लिख रहे हैं और इंग्लिश लिटरेचर के अंदर भी इंडियंस का कॉन्ट्रीब्यूशन बहुत ज़्यादा, तो मैं ये जानना चाहूँगा कि वाकई उसमें क्वालिटी है कि सिर्फ क्वान्टिटी ज़्यादा. देखिए क्वांटिटी भी है और क्वालिटी भी है. ऐसा तो हो नहीं सकता कि खाली क्वालिटी हो और क्वांटिटी नहीं हो, क्योंकि क्वालिटी आएगी जब बहुत क्वांटिटी है, जब बहुत ज़्यादा लोग अपनी आर्टिकुलेशन कर रहे हैं, अपने एस्पिरेशंस लिख रहे हैं, तो उसमें कुछ बहुत अच्छा लिखेंगे कुछ, पर जो लोग बहुत अच्छा लिखेंगे उनकी बुनियाद होगी जब बहुत लोग लिख रहे हैं, बहुत लोग पढ़ रहे हैं, बहुत लोग रिफ्लेक्ट कर रहे हैं. और आजकल जो हमारी एक सोसाइटी है उसमें एक एक्सेलरेटेड चेंज है, हर चीज़ में, हर ख्यालात में बदलाव है. तो ये जो बदलाव के समय में इसको समझने में, इसको इंटेंसली देखने में, फिल्म और टीवी तो उनका वो बड़ी एक ट्रांजिटरी, बहुत एक सुपरफिशियल इमेज होती है, पर जो लेखक होते हैं उनको और जो मीडिया भी होता है वो तो आज की कहानी, यस्टरडेज न्यूज़पेपर, उसकी अलग बात होती है, पर जो किताबों की दुनिया होती है उसमें ज़रा टाइम होता है रिफ्लेक्शन का, चाहे वो फिक्शन हो चाहे नॉन फिक्शन हो, उसमें लंबा व्यू लेने का, एक पर्सपेक्टिव देखने का मौका मिलता है. तो इसलिए क्वालिटी, तो मैं कहती हूँ कि क्वालिटी को डिफ़ाइन करना बहुत मुश्किल है, पर हर जो एक लेखक ऑनेस्टली अपनी सिचुएशन को देखता है, समझता है, तो उसका कंट्रीब्यूशन होता है टू द अल्टीमेट क्वालिटी ऑफ इवन द ग्रेटेस्ट राइटर्स. थैंक यू.